So, good morning, all of you. I think yesterday we discussed chemical bonding up to lattice enthalpy. Today we will discuss how to calculate that lattice enthalpy. Okay, anybody have any doubt? Acha, how many of you have read? I told you. Vedant Patil Gaya. Okay, so let us now determine the lattice enthalpy. Okay, I told you it is determined by Born-Haber cycle. Actually, it is a thermodynamic concept. Ek bar wo last wale revision definitions pad lena zara. Ionization enthalpy, electron gain enthalpy, enthalpy of heat of formation, or lattice enthalpy. Quickly read it. Pehla definition ionization and word of. Yes, Atharva Rao. Atharva Rao, can you read this? Yes, sir. Read the definition. Read the definition. Hello. Are you muthane vaas? Can you hear me, Atharva? Ionization enthalpy se definition was. Hello, Atharva? Ishan. Yes, sir. Can you read the definition of ionization enthalpy? Yes, sir. Ionization enthalpy of an element is defined as the amount of energy required to remove an electron from an isolated gaseous atom. Good. Very good. Next definition is electron gain enthalpy. Kamudi. Kamudi. Hello, Kamudi. Amranali, can you hear me? Yes, sir. Please read the definition of electron gain enthalpy. प्रीवियस लेसन मधून बोलतात ना तुम्ही अरे काल पण दिली ना एक सेकंड कालचं लिहिलं नाही का काल रीड करायला सांगितलेली मी definition we for equation you had not given about ionization and electron gain
but you had given latest enthalpy and heat formation. Yes, sir. Okay. अब तुम्हें तुम लोगों ने पढ़ा नहीं उसको? चल ठीक है. हाँ तो any can anybody give? Ranmayi. Janvi. So. Yes. Can you define electron gain enthalpy? The enthalpy change that takes place when an electron is added to an isolated gaseous atom in its ground state is called as the electron gain enthalpy. Correct. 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 हाँ Mrinali. Now read the definition of lattice enthalpy. Energy released when one mole of an ionic compound is formed, its constituent isolated gaseous ions is called as lattice enthalpy. When a constituent gaseous ions combine, na? ठीक है. Next one is enthalpy of formation or heat of formation. Okay, Shruti, heat of formation. Shruti, हाँ वेदांत नवलकर, हाँ एंथैल्पी ऑफ और हीट ऑफ फॉर्मेशन पाच ना. हेलो द स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन is the enthalpy during the formation of one mole of substance from its constituent elements in their pure state, ana? Yes, sir. Okay, so now let us understand the or calculation of lattice enthalpy. See, lattice ka matlab kya hai ye pehle samajh lo. Abhi gaseous ion jo hote hai na, they are free to move, barabar? They are free to move. But when I talk about ionic crystals, मतलब कैसे है? Suppose ये cation है, and this is the anion, उसके साथ में ही रहेगा ना? But only these two ions are not present. In a solid state, there are many cation and many anion. तो वो कैसे रहेंगे? ऐसे ना cation, anion, cation, anion, anion. Cation, anion. That means there is a particular arrangement of cations and anions in solid state. So that arrangement is called as crystal lattice. Okay. 12th standard में एक chapter है solid state. उसमें हम लोग और detail में पढ़ेंगे उसके बारे में. Okay. तो इसको बोलते हैं क्रिस्टल लैटिस. इसको क्या बोलते हैं? क्रिस्टल लैटिस. तो ये क्रिस्टल लैटिस का मतलब होता है इट्स काइंड ऑफ अ फिक्स्ड थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट, फिक्स्ड थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट ऑफ आयंस, एटम्स, आयंस और मॉलिक्यूल. तो वो बनने के लिए जब वो बनते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है. When that crystal structure is formed, so always remember, chemistry में जब भी form होता है कुछ भी, तो energy release होती है. Now here the lattice is formed, that is called as what? Lattice energy or lattice enthalpy. You understand? समझ में आ रहा है concept? हाँ, तो crystal lattice का मतलब है the three dimensional arrangement of यहाँ पे ions. Okay? So, how sodium chloride is formed? NaCl. So, the formation of one mole of NaCl from its constituent elements. Elements कौन से हैं? Sodium है, which is in a standard pure form में क्या होता है? Solid. और chlorine gas ना? Pure form में क्या होगा? Chlorine gas. Now, इसको one mole ही रखना है. Therefore, I need to write half mole over here.
तो ये जो रिएक्शन मैंने लिखा है दैट रिएक्शन इज कॉल्ड एज एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन. वन मोल ऑफ कंपाउंड इज फॉर्म फ्रॉम इट्स कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स इन द प्योर फॉर्म और इन अ स्टैंडर्ड फिजिकल स्टेट. तो दिस इज कॉल्ड एज क्यू किलोजूल पर मोल. ओके, ये है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ एनएसी. ठीक है. अच्छा, नाउ आई वांट टू प्रिपेयर सोडियम का Na+ आयन बनाना. दैट मींस आई नीड टू कन्वर्ट दिस इनटू व्हाट, गैस, है ना. तो सोडियम सॉलिड को अगर मुझे सोडियम गैस में कन्वर्ट करना है तो मतलब ये कौन सा प्रोसेस है, कोई बता सकता है? सोडियम सॉलिड को मैंने सोडियम गैस में कन्वर्ट किया, व्हाट इज दिस प्रोसेस कॉल्ड एज? कैन एनीबॉडी? सब्लिमेशन. वेरी गुड, वेरी गुड. तो ये जो हीट है दैट एंथैल्पी इज कॉल्ड एज अ एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन. इज दैट क्लियर? ये क्या हो गया, एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन. नाउ Na गैस से मैंने एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया एंड आई एम गेटिंग व्हाट, Na+ गैस. सो दिस इज नथिंग बट व्हाट, आयोनाइजेशन एंथैल्पी. यस और नो? दिस इज कॉल्ड एज व्हाट, आयोनाइजेशन एंथैल्पी. सो वी हैव नाउ Na+ आयन. नाउ दिस Cl2 Cl-Cl बॉन्ड इज देयर ना, से हाफ इसलिए लिखा है मैंने टू बैलेंस द स्टोइकियोमेट्री. So half Cl2 को मैंने ब्रेक किया तो Cl मतलब ये ऐसा है, Cl और Cl को मैंने ब्रेक किया तो मुझे क्या मिलेगा, 2Cl मिलेगा ना. Now if I divide this by 2 तो यहाँ पे भी divided by 2 करना पड़ेगा. That means I will have what, Cl gas. This is called as, ये बॉन्ड को मैं ब्रेक कर रहा हूं तो इसको बोलते हैं बॉन्ड एंथैल्पी और बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी. ओके, बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी. नाउ दिस इज फॉर वन मोल, यहाँ पे कितने मोल है, हाफ मोल है. सो आई नीड टू मल्टीप्लाइड इट बाय 1/2. नाउ दिस Cl इज कन्वर्टेड टू Cl-, बराबर है. सो दैट इज नथिंग बट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी. Now Na+ gas or Cl- gas combine to give you what, NaCl solid, that is NaCl crystal. So यहाँ पे जो energy liberate होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, lattice enthalpy. So don't you think it is a cycle? इसलिए इसका नाम क्या है, von Haber cycle. Okay, और thermodynamic में के principle से अगर जितना एनर्जी यहाँ पे लिबरेट हो रहा है क्यू, दैट इज एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, दैट इज इक्वल टू एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन प्लस आयोनाइजेशन एंथैल्पी प्लस हाफ इनटू बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी प्लस इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी. So, अगर मुझे बाकी सब चीजें पता है, इफ आई नो ऑल अदर थिंग, ओके, इफ आई नो ऑल अदर थिंग मतलब अगर मैं बाकी सब चीजें और वो कैलकुलेट कर सकते हैं, दे आर कॉन्स्टेंट, तो मुझे क्या मिल जाएगा, लैटिस एंथैल्पी मिल जाएगा. इसमें ऐड नहीं किया, लैटिस एंथैल्पी प्लस लैटिस एंथैल्पी. सो इफ आई नो ऑल दीज थिंग्स I can calculate lattice enthalpy. Understood, everybody? Okay. ऐसे ही lattice enthalpy अलग अलग crystalline ionic solid के लिए हम लोग निकाल सकते हैं. ये draw कर लो. किसी को यहाँ पे doubt है? और एक example हम लोग देखेंगे.
Vedant Patil. Oh, Vedant Patil, late झालं तुम्हाला आज. अर्धा तास लेट आहेस तू. Bond dissociation enthalpy. I will write everything once again. Okay. So this stands for heat of sublimation. Okay. Then this stand for ionization enthalpy.
ionization enthalpy. This stands for electron gain enthalpy. Stand for bond dissociation enthalpy. Okay. And this stand for lattice enthalpy. And that is Q, is enthalpy of formation. Please write down everything. Or heat of formation. Enthalpy of formation or heat of formation. Patil? Oh, Vedant Patil sir. Oh, Patil sir. एबसेंट है चलो डन ना इफ आई आस्क यू टू राइट फॉर MgCl2 विल एबल टू राइट द सेम बॉनेबल साइकिल ओके अच्छा ये हो गया सबका लिख के एवरीबडी डन चलो सेकेंड एग्जाम्पल देखो MgCl2 फॉर्मेशन ऑफ मैग्नेशियम क्लोराइड MgCl2 सो हाउ दिस इज फॉर्म Mg सॉलिड प्लस Cl2 गैस That will give you MgCl2 solid. तो इसके लिए अभी यहाँ पे MgCl2 balance करने की जरूरत है नहीं ये already balanced है तो ये जो energy है Q1 बोल सकते हो That is called as what? Enthalpy of formation or heat of formation of MgCl2 heat of formation. Of MgCl2. So, will you able to write for the? Please write down. Come on, pass.
यस हो गया लिख के जस्ट क्रॉस चेक इट दोज हु हैव डन दोज हु हैव नॉट डन प्लीज कॉपी इट क्या किया करना है पहले मुझे इसको सबलाइन करना है सॉलिड है ना प्रतीक सो दिस इज कॉल्ड एज एंथैल्पी ऑफ सबलिमेशन तो ये क्या देगा mg गैस Now that mg gas is converted into mg2 plus na and that is also called as ionization enthalpy only and usme do hoga na ionization enthalpy 1 plus ionization enthalpy 2 that is nothing but ionization enthalpy only right ye ho gaya gas right uske baad isko agar main break karunga to ye kya hoga bond dissociation enthalpy ओके तो ये कितना मिलेगा 2Cl गैस राइट यहां पे लेकिन मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2 मल्टीप्लाइड बाय इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी सो दैट व्हाट आई एम गेटिंग 2Cl माइनस गैस तो Mg2 प्लस प्लस 2Cl माइनस गैस गिव्स यू व्हाट MgCl2 दिस इज नथिंग बट योर लैटिस एंथैल्पी कितने लोगों का सही आया ये हाउ मेनी ऑफ यू गॉट द करेक्ट वन कितने लोगों का सही है हाँ एनीबडी हैविंग एनी ऑब्जेक्शन वेरी गुड अमी यस मेदराज वेरी गुड संस्कार प्रतीक अथर्व हो सर आलो गुड वेदांत वेरी गुड वेदांत पाटील कुठे आहे बोलतच नाही तो गपचूप आला ओके वेदांत पंडलोस्कर आलं का वेदिका योगिता विधी व्हेरी गुड श्रुती यस व्हेरी गुड वेदिका गुड चलो अभी हम लोग थोड़ा आगे जाते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग लैक्टेस एंथैल्पी हाँ वाई टू करेक्ट देखो ऐसा है ना वी आर राइटिंग इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी जस्ट लुक एट हियर दिस इज फॉर वन क्लोरीन ना वन क्लोरीन के लिए ये है हाउ मेनी क्लोरीन आर हियर देयर आर टू क्लोरीन ना देयरफॉर वी हैव टू मल्टीप्लाई इट बाय टू Is that clear? अच्छा ये पूरा लिखना भूलना मत What is that the equation? Enthalpy of formation is equal to enthalpy of sublimation plus ionization enthalpy plus bond dissociation enthalpy plus 2 into electron gain enthalpy प्लस लैटिस एंथैल्पी ओके डोंट फॉरगेट टू राइट दिस सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड फैक्टर्स अफेक्टिंग लैटिस एंथैल्पी फैक्टर्स अफेक्टिंग lattice enthalpy see it's very simple agar cation aur anion ke beech mein attraction rahega if there is a strong attraction between cation and anion then definitely wahan pe lattice enthalpy kya rahega zyada rahega hai na so the first factor is charge on the ion charge on the ion ओके तो अकॉर्डिंग टू द कूलम्स लॉ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्यू वन क्यू टू याद है ना तो मैं ऐसे लिखता हूं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ए इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चार्ज ऑन कटायन एंड चार्ज ऑन एनायन और मैंने अभी बोला कि जितना ज्यादा अट्रैक्शन रहेगा उतना लैटिस एंथैल्पी भी क्या रहेगा
ज्यादा रहेगा. देयरफोर लैटिस एंथैल्पी इज आल्सो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल राइट दिस वे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चार्ज ऑन कैटायन एंड चार्ज ऑन एनायन. ओके जेड प्लस मतलब क्या हो गया चार्ज ऑन कैटायन. ओके जेड माइनस स्टैंड फॉर चार्ज ऑन एनायन राइट. एग्जाम्पल इफ आई राइट एन ए एफ एम जी एफ टू एंड ए एल एफ थ्री बोलो वॉट मस्ट बी द लैटिस एंथैल्पी. वॉट इज द ऑर्डर ऑफ लैटिस एंथैल्पी. ए एल एफ थ्री का लैटिस एंथैल्पी ज्यादा रहेगा देन एन जी एफ टू देन ए एल एफ थ्री. ये एग्जाम्पल वन हो गया. ओके नाउ लेट अस सी एग्जाम्पल टू. Na2O, then MgO, Al2O3, same way, correct? Then, third example, Li2O and Li3N. इसका लैटिस एंथैल्पी ज्यादा रहेगा एल आई थ्री एन का. ओके देखो यहाँ पे एन ए प्लस एम जी टू प्लस ए एल थ्री प्लस एन ए प्लस एम जी टू प्लस ए एल थ्री प्लस ऑक्सीजन ओ टू माइनस एन थ्री माइनस राइट. दिस इज द ऑर्डर ऑफ लैटिस एंथैल्पी. ओके सेकेंड फैक्टर है सेकेंड फैक्टर केस साइज ऑफ आयन. साइज ऑफ आयन अभी इसमें कैसे है जितना ज्यादा अगेन द सेम कंसेप्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर. आर इज व्हाट डिस्टेंस बिटवीन कैटायन एंड एनायन है ना. तो यहाँ पे ऐसे हम लोग लिख सकते हैं लैटिस एंथैल्पी सेम मैं लिख रहा हूं इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विच इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू व्हाट इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर जीरो. आर जीरो का मतलब है डिस्टेंस बिटवीन यहाँ पे लिखता हूं मैं आर जीरो इज इक्वल टू रेडियस ऑफ कैटायन प्लस रेडियस ऑफ एनायन. ओके रेडियस तो इसका मतलब डिस्टेंस बिटवीन कैटायन एंड एनायन जितना बढ़ेगा उतना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा दैट इज एंथैल्पी कम होगा राइट. ओके बट ये याद रखना हियर आई एम राइटिंग वन नो चार्ज इज ऑलवेज अ डोमिनेटिंग फैक्टर ओवर अ साइज. ओके चार्ज इज मतलब समझो वहां पे साइज सेम है तो क्या कंसिडर करेंगे हम लोग चार्ज कंसिडर करेंगे. सो याद रखना चार्ज इज डोमिनेटिंग फैक्टर. फैक्टर ओवर साइज फैक्टर. ये अपने टेक्स्ट बुक में इतना डिटेल में नहीं दिया है. ओके ठीक है सो एग्जाम्पल देखो अभी यहां पे एग्जाम्पल हम लोग लेंगे एग्जाम्पल वन एल आई एफ एन ए एफ एन के एफ एंड आर बी एफ. बोलो लैटिस एंथैल्पी सबसे ज्यादा किसमें रहेगा यहाँ पे साइज डिफरेंस कम है जैसे जैसे लिथियम मतलब एज वी मूव डाउन द ग्रुप आयोनिक साइज इंक्रीजेस लिथियम इज स्मॉलर देन एन ए प्लस देन के प्लस देन आर बी प्लस. सो साइज डिफरेंस सबसे ज्यादा किधर है इधर है सबसे कम किधर है इधर है तो लैटिस एंथैल्पी यहाँ पे सबसे ज्यादा रहेगा ऐसे राइट. सेकेंड एग्जाम्पल देखो बीई सी एल टू
is greater than MgCl2, is greater than CaCl2, is greater than SrCl2, and so on. Is that clear? Please write down. Yes, done, everybody. Let us write now properties of ionic compound. Ho gaya? Thank you.
चलो राइट डाउन फैक्टर्स सॉरी प्रॉपर्टीज ऑफ आयोनिक कंपाउंड प्रॉपर्टीज ऑफ आयोनिक कंपाउंड फर्स्ट प्रॉपर्टी है फिजिकल स्टेट All ionic compounds are soluble, है ना? All ionic compounds are solid and they form three-dimensional lattice. Okay, so I'll write this way. Ionic compounds are solid. Ionic compounds are solid with fixed crystal structure. तो ये क्या होता है कैसे होता है ये हम लोग 12th स्टैंडर्ड में सॉलिड स्टेट में पढ़ेंगे हाँ सॉलिड स्टेट चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे देयर मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट They have high melting point and boiling point. Why? Why they have a high melting point and boiling point? Because there are strong electrostatic force of attraction. So they have high melting point and boiling point. Third one, conductivity. Are they conductive? Are they good conductor of electricity? In a solid state, they are bad conductor of electricity. Na? In solid state, they are bad conductor of electricity. Insulators, I can say. बट इन मोल्टन स्टेट मोल्टन मतलब मेल्ट किया हुआ इन मोल्टन स्टेट और इन एक्वियस सॉल्यूशन और इन एक्वियस सॉल्यूशन दे आर गुड कंडक्टर्स नाउ व्हाई बिकॉज देयर आर free ions there are free ions okay movable ions I can say okay okay now they do not show acha ek baat dhyan mein rakhna ionic bond jo hota hai na ionic bond ko particular direction nahi hota matlab kya yahan pe main likhta hu isomerism Isomers क्या होते हैं? What do you mean by isomerism? Same molecular formula but different structural formula. So ये isomerism, ionic compounds do not show isomerism. मतलब क्या? They have a similar structure. Now, ऐसा क्यों? Because ionic bond is non-directional. What do you mean by non-directional? देखो, अगर मैं बात करूं NaCl, देखो Na plus can attract Cl minus anywhere in the sphere, है ना? वो किधर से भी अट्रैक्ट कर सकते हैं इसलिए कभी भी देखो आयोनिक कंपाउंड को हम लोग ऐसे नहीं दिखाते ये गलत तरीका है कि आयोनिक कंपाउंड को हम लोग ऐसे कभी भी नहीं दिखाते हाँ बट ये है कि पहले कटायन लिखना है बाद में एनायन लिखना व्हेनेवर वी राइट अ फॉर्मूला ऑफ आयोनिक कंपाउंड फर्स्ट वी शुड राइट कटायन देन वी राइट एनायन दैट इज द कन्वेंशन
बट आई कैन नॉट शो इट, आई कैन नॉट इंडिकेट इट, मतलब यहाँ पे ऐसे रहेगा, या समझो MgCl2 है तो मैं MgCl2 को ऐसे बता रहा हूँ, तो ये गलत तरीका है, दिस इज नॉट करेक्ट. तो क्योंकि मैंने जैसे ही मैंने लाइन ड्रॉ किया, इसका मतलब क्या हो गया, ये फिक्स डायरेक्शन में गया, ऐसे इस डायरेक्शन में, विच इज नॉट ट्रू. अंडरस्टूड? नॉन डायरेक्शनल का मतलब ये होता है कि कटायन कैन अट्रैक्ट अनायन इन एनीवेयर इन द स्पेस. ओके, फिफ्थ पॉइंट, दे शो आइसोमॉर्फिज्म. आइसोमॉर्फ ये नया टर्म है, ये अपने टेक्स्ट बुक में अभी नहीं है, 12th स्टैंडर्ड में है. आइसोमॉर्फिज्म, नाउ व्हाट डू यू मीन बाय आइसोमॉर्फिज्म? सो टू आयोनिक क्रिस्टल्स मे हैव सिमिलर स्ट्रक्चर, मे हैव सिमिलर स्ट्रक्चर. ओके, पहले ये चार पॉइंट लिखो, फिर आइसोमॉर्फिज्म के बारे में मैं बताता हूं. पहले चार पॉइंट लिख लो, फिर आयो आइसोमॉर्फिज्म के बारे में मैं बता दूं.
Yes, done, everybody? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now, what are the conditions for isomorphism? अभी कुछ conditions तुम लोग को अभी समझ में आएंगे, कुछ अभी नहीं समझ में आएंगे. Okay? जैसे जैसे हम लोग आगे आगे जाएंगे ये चीजें तुम लोग को क्लियर होती जाएंगे. ओके, सो जस्ट पुट द हेडिंग. इतना अगेन आई एम टेलिंग यू, इतना डिटेल में अपने टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है. कंडीशंस फॉर आइसोमॉर्फिज्म, मतलब जो लोग सिर्फ सीईटी वगैरह देना चाहते हैं, डोंट रीड दिस पार्ट, कंडीशंस वगैरह, रीड ओनली डेफिनेशन ऑफ आइसोमॉर्फिज्म. ओके, ये आगे वाले पार्ट मत पढ़ना. तो यहाँ पे मैं लिखता हूं फॉर एंट्रेंस. फर्स्ट वन फॉर फर्स्ट कंडीशन है वो बाइनरी कंपाउंड होने जरूरी है. बाइनरी कंपाउंड होना जरूरी है. So, what do you mean by binary compounds? NaCl or MgO or Na2O. मतलब दो एलिमेंट्स होने चाहिए उसमें, और NaF etc. Okay. So, for the binary compounds formula of compounds should be similar. Okay, next. Size of cation and anion must be nearly equal. वो exactly equal कभी नहीं होगा. Nearly equal, close. Third point, electronic configuration. Electronic configuration of cation and anion must be same. जैसे NaCl, एग्जाम्पल NaCl एंड MgS, दे आर आइसोमॉर्फस. सेकेंड वन फॉर ऑक्सो सॉल्ट्स का मतलब सॉल्ट विच कंटेन्स ऑक्सोनियम आयन, ऑक्सीजन, NO3- or PO43-, then CO32-, then ClO3-, then ClO4-, then SO42-, etc. Your oxo, मतलब these anions must be present. Okay, उसमें for binary salt ये हो गया. अगर oxo salts है तो कैसे होगा, देखो. Formula type of the compound should be same. Formula type of compound must be same. Okay. Example, NaNO3 and NaClO3. Ye chalega. But NaNO3 and NaClO4 ये नहीं चलेगा. Okay, second
cation and anion, cation and anion should have similar size. Similar size. And last one, last point here. Anions should have anions of two salts. Must have same structure. Same structure. मतलब NO3 minus और ClO3 minus structure same होना जरूरी है. वो आगे जाके हम लोग hybridization वगैरह पढ़ेंगे, उसमें मैं बता दूंगा. ये लिख लो. So, जो तुम लोगों को मैं रिटर्न नोट्स दे रहा हूं पहले उसको ही पढ़ो. ओके और जैसे मैं बता रहा हूं ये एंट्रेंस में है ये एंट्रेंस में नहीं है. जो लोग एंट्रेंस पे फोकस कर रहे हैं रीड दैट पार्ट. तुम लोग भी लिखो. मतलब जो लोग एंट्रेंस में सीरियसली नहीं दे रहे, जेईई मेंस नहीं दे रहे, सीईटी पे कॉन्सेंट्रेट कर रहे, डोंट राइट दैट पार्ट, इग्नोर दैट पार्ट.
Okay, done. No, sir. थर्ड है मतलब बाइनरी कंपाउंड्स अगर रहेंगे ऑक्सो सॉल्ट्स रहेगा. अभी तीसरा है एलम. एलम पता है ना, एलम एलम ऑल एलम ऑल एलम आर आइसोमॉर्फस. वो घर में होता है ना, अभी तुम लोग लगाते मुझे पता नहीं, व्हाइट कलर का एक होता है एलम बोलते हैं उसको, पानी फिल्टर करने के लिए पुराने जमाने में यूज करते थे. नाउवेडेज तो लोग एक्वागार्ड वगैरह यूज करते हैं. ओके, सिटी वाले साइड में. बट अभी भी जहाँ पे मतलब इवन इन म्युनिसिपल वाटर इज ऑल्सो यूजिंग द एलम. ओके, तो एग्जाम्पल है K2SO4, Al2SO4 thrice, 24H2O. ये पूरा जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला है पोटैश एलम का. पोटैश एलम. ओके, जनरल फॉर्मूला ऑफ द एलम इज, जनरल फॉर्मूला of alum is M2SO4 M-2SO4 thrice and 24H2, where M is a monovalent ion. तो वहां पे सोडियम हो सकता है, पोटेशियम हो सकता है. और M dash must be trivalent. जैसे एक एग्जाम्पल बताता हूं मैं, देखो अभी. और एक एग्जाम्पल है K2SO4, then Cr2SO4 thrice, 24H2O. इसको बोलते हैं क्रोम एलम. Why? Because क्रोमियम is. तो क्रोम एलम and potash alum, they are isomorphous. Isomorphous matlab they have a same crystal structure. Okay, write down this. हाँ, तो हम लोग क्या देख रहे थे? Properties देख रहे थे. हाँ, भूलना मत क्या देख रहे हम लोग. हाँ, ये देखो fifth point क्या था? Isomorphism था. हाँ, उसमें हम लोगों ने ये पढ़ा था. Okay, अभी sixth point लिख रहा हूँ मैं नीचे, reactions. आयोनिक टाइप्स ऑफ रिएक्शन. आयोनिक कंपाउंड गिव आयोनिक रिएक्शन.
ionic reactions, which are very fast. What fast are the reactions? Okay. Example, NaCl plus AgNO3. That gives you इसको मैं aq मतलब aqueous. This will give you AgCl solid. Solid मतलब precipitate हो गया. Precipitate plus NaN. This reaction is very fast. As soon as you add NaCl and AgNO3, you will have a white precipitate. And last point, solubility. पहले लिखो, फिर मैं वो भी explain करता हूँ. चलो नेक्स्ट राइट डाउन सॉल्युबिलिटी 7 पॉइंट सॉल्युबिलिटी के लिए एक कंसेप्ट याद रखना लाइक डिजॉल्व्स लाइक अभी आयोनिक कंपाउंड कंटेन आयन तेर दे आर सॉल्युबल इन पोलार सॉल्वेंट ओके सो आयोनिक कंपाउंड
are soluble in polar solvent. And solvents with high dielectric constant. ये physics का term है. अभी dielectric constant का मतलब क्या है? देखो, अगर समझो यहाँ पे cation और यहाँ पे anion और ये medium है. ये medium में कितना ताकत है इनको दूर लेके जाने का? That is measured in terms of dielectric constant. I repeat, the power of medium to separate the cation and anion is called as dielectric constant. बहुत simplistic word से मैंने बता दिया. But I said the power of medium. ये physics का, again I'm telling you, this is a term we are using in a physics. The power of medium to separate the cation and anion from each other is measured in terms of dielectric constant. तो सबसे highest dielectric constant है water का. Therefore, almost all ionic compounds, here I write, since water is polar solvent. Water is polar solvent and very high dielectric constant. All ionic compounds are soluble in water. समझ में आ रहा है? All ionic compounds are soluble in water. Therefore, water is called the universal solvent. ना? ठीक है? Write on this. I'm going very slow. You should be able to understand each and every concept. Okay. So, जो मैं notes तुम लोगों को दे रहा हूँ, उसको read करना बार बार. Okay. अच्छा, what do you mean by covalent bond? Covalent bond का मतलब क्या है? Bond formed due to sharing of electrons. हम लोग पढ़ेंगे covalent bond के बारे में detail में. यहां पे कोवेलेंट बॉन्ड का मीनिंग पूछने का रीजन समझाता हूं. कोवेलेंट बॉन्ड में क्या होता है, ध्यान से देखना. सो मैं वही थोड़ा सा लिंक लगाना चाहता हूं. एक नया कंसेप्ट अभी हम लोग देखें. मैंने बोला ना कि बहुत सारी नई चीजें, न्यू थिंग्स यू विल बी डिस्कसिंग इन दिस चैप्टर, वेरी वेरी न्यू थिंग. कोवेलेंट बॉन्ड बोलता है ये A bond form due to the sharing of electron. मतलब ये जो electron pair है ना, bonding electron pair, वो almost ये दोनों के बीच में, exactly center में रहेगी. ठीक है, समझ में आ रहा है? हाँ, तो ये किसका concept है? Covalent bond का. Okay? अच्छा, ionic bond में क्या होगा? Ionic bond में ऐसे होगा. समझो मैंने बोला X और ये है वायर. अभी जो इलेक्ट्रॉन्स है ना, इलेक्ट्रॉन पे वो ज्यादा रहेंगे वायर के पास, तो इसलिए इसके ऊपर चार्ज नेगेटिव है, और इसके पास नहीं है ना, इसलिए इसके ऊपर चार्ज क्या है? पॉजिटिव. ये जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट है आयोनिक बॉन्ड का. अंडरस्टूड? बट सम टाइम, मतलब बॉन्ड बनेगा आयोनिक. बॉन्ड क्या बनेगा? आयोनिक.
let us consider PQ. But ये P plus है और ये Q minus है. Bond क्या बना है? Ionic. इसलिए plus minus लिखा मैंने, right? But अभी इसका मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर Q के पास होना चाहिए ज्यादा, P के पास नहीं होना चाहिए. बट कुछ ऐसे कंडीशंस होते हैं जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन पेयर थोड़ा सा, पूरा नहीं, थोड़ा सा शिफ्ट होता है P और Q के बीच में. मतलब जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, अभी इसको ना ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं. सी द डिपिक्शन. ये है कटायन, ठीक है, और ये है अनायन. सो आइडियली देखा जाए, ये डॉटेड जो मैं दिखा रहा हूं वो है अपना इलेक्ट्रॉन डेंसिटी. आइडियली देखा जाए तो ये ऐसे होना चाहिए, बट बिकॉज साइज ऑफ द कटायन इज वेरी स्मॉल, ये जो न्यूक्लियस है ना वो इस इलेक्ट्रॉन के थोड़ा नजदीक हो गया, तो ये बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को ना वो खींचता है. मतलब ये परफेक्टली सिमेट्रिक होना चाहिए, बट ये बन जाता है, ये अपना P है, P, बराबर, और ये है P, ये है Q, ये है अपना पॉजिटिव चार्ज, इसे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी. क्या होता है, ये ऐसे थोड़ा बन जाता है, ऐसे बन जाता, मतलब थोड़ा इलांगेट हो जाता. क्या हो जाता है, थोड़ा इलांगेट, मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ना दैट इज मूविंग मोर टुवर्ड्स कटायन, इलांगेशन इज हैपनिंग. ओके, अब क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन अभी सेंटर की तरफ भाग रहा है, गया नहीं है, भाग रहा है, जाने की कोशिश में है, तो अभी इसमें जो बॉन्ड का कैरेक्टरिस्टिक रहेगा इट इज नॉट प्योरली आयोनिक, इट इज नॉट प्योरली आयोनिक, एंड इवन इट इज नॉट प्योरली कोवैलेंट ऑल्सो, क्योंकि बॉन्ड कौन सा बना है, आयोनिक बॉन्ड है. समझ में आ रहा है? यस. दिस कंसेप्ट वॉज एक्सप्लेन बाय फजान, एफ ए जे ए एन, फजान. ओके, एंड ही हैज गिवन सम रूल्स. Okay, so to understand that Fazan's rule, first of all, what we have to understand ki cation kya karta hai, electron apni taraf khinch raha hai na, matlab wo electron ka density kya kar raha hai, polarize kar raha hai. So that means it has a polarizing power. Aur anion kya karta hai, apne wale electron khinchne de raha hai, isko bolte hai polarizability. Okay, तो ये दो टर्म हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे. हाँ, ये है अपने टेक्स्ट बुक में जिसको हम लोग बोलते हैं कोवैलेंट कैरेक्टर्स इन आयोनिक बॉन्ड. ये हम लोग अभी नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे. क्या करेंगे, कोवैलेंट कैरेक्टर्स इन आयोनिक. ये न्यू कंसेप्ट है, दिस इज टोटली न्यू कंसेप्ट, यू हैवंट स्टडीड इन अप टू 10th स्टैंडर्ड. उससे कुछ प्रॉपर्टीज चेंज होते हैं मॉलिक्यूल्स के, कंपाउंड्स के, वो क्या चेंज होते हैं वो भी हम लोग देखेंगे. मतलब बॉइलिंग पॉइंट चेंज होता है, मेल्टिंग पॉइंट चेंज होता है, सॉल्युबिलिटी चेंज होता है, क्योंकि कोवैलेंट कैरेक्टर, कोवैलेंट कंपाउंड की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स इस आयोनिक कंपाउंड में आ जाते हैं. जैसे मैं तुम लोग को यहाँ पे बता रहा हूं, क्या बता रहा हूं कि कैसे आयोनिक बॉन्ड में कोवैलेंट कैरेक्टर्स आता है, वैसे ही कैसे आयोनिक बॉन्ड में कोवैलेंट कैरेक्टर्स आएगा वो भी हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे. तो कोवैलेंट बॉन्ड में आयोनिक कैरेक्टर कैसे आएंगे वो भी हम लोग पढ़ेंगे आगे. यस, सो जैसे मैंने बताया कि दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, सो मेनी न्यू कंसेप्ट यू विल बी स्टडिंग, एंड दोस कंसेप्ट इट विल बी यूजफुल इन 12th स्टैंडर्ड एज वेल एज इन 11th स्टैंडर्ड. एंट्रेंस में भी इसके ऊपर, और इसके ऊपर ही ज्यादातर क्वेश्चंस आते हैं. इज दैट क्लियर? ओके, चलो यहाँ पे हम लोग रुकते हैं. थैंक यू वेरी मच. दोज़ हैव अ डाउट स्टे विथ मी, दोज़ हू डोंट हैव, थैंक यू वेरी मच, हैव अ नाइस डे.
Bye, sir. Thank you. Bye-bye. Thank you, sir. Bye.